आज एक अरसे बाद जिंदगी से फिर मुलाकात हुई। यहीं सड़क के किनारे बैठी थी बेचारी, थकी थकी सी, कमजोर। हड्डियों का जैसे एक ढांचा भर बचा था उसके शरीर में। बस एक खोखला सा जिस्म उसका, और उसके ऊपर मांस और चमड़े की एक पतली सी परत। मैंने एक पहचान वाले से पूछा, अरे भाई, क्या हुआ है इसे? बीमार है बेचारी, यहीं पीछे की गली में दुबक कर पड़ी रहती है एक कोने में। अब तो ना दवा का कोई असर रहा और ना दुआ का कोई मायना, उसका जवाब आया। खैर, मैं थोड़ा करीब गया, देखा सांसें तो चल रही थी, पर सिर्फ एक रस्म निभाने को, इंतजार में हो जैसे वक्त के पूरा होने का। एक अजीब सी घरघराहट भी सुनाई दे रही थी उनमें, जैसे अंदर कुछ फंसा हो, जो बाहर आने की कोशिश तो कर रहा हो, पर निकल नहीं पा रहा। क्या जिंदगी ही जिंदगी से निजात पाना चाह रही थी? पता नहीं। क्या वो घरघराहट संदेशा थी, एक पैगाम वक्त के नाम, कि आए और खत्म करे ये खेल? नहीं जानता मैं उसके और पास गया। कुछ जख्म दिखे जहां तहां उसके शरीर में फैले हुए। मक्खियां उनके ऊपर भिन भिनाती अपना हक मांगती नजर आ रही थी। बहुत बदबू थी। मैं थोड़ा पीछे हटा और पूछा, ठीक हो? उसने मेरी आवाज सुनी, फिर आहिस्ता आहिस्ता अपना सर उठा, देखा मेरी ओर। ये वक्त कैसे हर कुछ बदल देता है, मैंने सोचा। वो चमचमाती बोलती आंखें, जो तब न जाने कितना कुछ समेटे थी अपने अंदर, आज एक बंजर रेगिस्तान सी बनकर रह गई थी। न दास्तान कोई, न कहानी कैसी भी, बस एक खालीपन, और उसमें फैला रेत का एक अंतहीन समंदर। वही रेत जो वक्त को वक्त का एहसास कराती है, जो वक्त को वक्त बनना सिखाती है। हाँ हाँ, वही रेत जो हाथों में कभी टिकती नहीं, फिसलती चली जाती है, चाहे कितना भी जतन करे कोई। किसी की भी सगी नहीं ये रेत। पर ये वक्त भी तो रेत ही है ना। ये भी कब किसी का अपना हुआ है, किसी के हिसाब से चला है? बस अपनी मर्जी से बीतता रहता है, लगातार, हमेशा। और ये जो टीले हैं ना ऊंचे नीचे से, गवाह है ये वक्त और रेत की इस खुदगर्जी का। ये निशानी है उन सपनों का जो कभी पूरे ना हो पाए, बस रेत बन हाथों से फिसलते रहे और यहीं दफन होकर रह गए। न जाने कितने लम्हे दबे हैं यहां, जो कभी ठहर न सके, रुक न पाए, बस गुजर गए। छोड़ गए तो सिर्फ एक चुभन, एक पूरा अधूरापन, और एक लबालब भरा खालीपन। सच कहूं तो ये रेगिस्तान नहीं, बल्कि एक कब्रिस्तान है, जहां दफन है अनगिनत अधूरे फलसफे, कई टूटी हसरतें, तमाम बिखरी चाहतें। फिर अचानक मेरी नजर जिंदगी पर पड़ी। वो पूरे इत्मीनान से मुझे देखे जा रही थी। उसकी नजरें मेरी नजरों से मिली, और एक हल्की सी मुस्कान उसके चेहरे पर तैर गई। इससे पहले कि मैं कुछ कह पाता, उसने एक गहरी सांस ली और अपनी पूरी ताकत बटोर उठ खड़ी हुई। लड़खड़ाते थरथराते कदमों से फिर वो धीरे धीरे आगे भी बढ़ने लगी। मैंने कहा, कहां जा रही हो? मेरी आवाज सुन वो पल भर को रुकी, पर बिना कुछ कहे, बिना मुझे देखे चल पड़ी। मैंने फिर कहा, जरा संभल कर, कहीं गिर न जाना। इस बार उसने रुककर मेरी ओर देखा और थोड़ा हंसी भी, फिर अपना सर हिलाते आगे बढ़ने लगी, शायद मेरी नादानी पर अपनी नाराजगी दिखा रही थी। चलते चलते कुछ बुदबुदा भी रही थी। मैं रुक नहीं सकती, क्योंकि मुझे रेत होना है। तू भी रेत, मैं भी रेत, ये रिश्ते रेत, ये इंसान रेत, ये दुनिया रेत, सब कुछ रेत, बस रेत। सड़क के किनारे पड़ी मिट्टी में उसके कदमों के निशान साफ साफ नजर आ रहे थे। शाम हो चली थी और सूरज ठीक मेरे सामने डूब रहा था। चौंधियाती आंखों से ठीक ठीक देख नहीं पाया, पर लगा जैसे उसकी पीली तेज रोशनी जिंदगी को लील रही हो, उसे धीरे धीरे अपने अंदर समा रही हो। फिर सूरज डूब गया और जिंदगी भी न जाने कहां गायब हो गई। पर सूरज तो कल फिर उगेगा, तो क्या जिंदगी भी दोबारा लौटेगी ये खेल खेलने के लिए, अपने कदमों के निशान छोड़ने के लिए, फिर एक बार? मैं इसी उधेड़बुन में उलझा घर की ओर लौटने लगा। गली के एक कोने में मुझे बिल्ली के एक बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दी। इधर उधर देखा तो बिजली के खंभे के ठीक नीचे अंधेरे में मुझे वो बच्चा नजर आया। देखने से तो काफी छोटा लगा, शायद कुछ ही दिन का हो। वो चलने की कोशिश कर रहा था और बार बार लड़खड़ा कर गिर रहा था। पैरों में अभी इतनी ताकत नहीं थी शायद, पर वो हार मानने को तैयार नहीं था। हैरान परेशान बेचारा अपनी पतली आवाज में अपनी मां को पुकार रहा था। यह तमाशा कुछ देर तक चला, फिर उसकी आवाज सुन उसकी मां वहां आई
और बड़ी सावधानी से उसे अपने जबड़े में उठाकर ले जाने लगी। दोनों स्ट्रीट लाइट की रोशनी में आगे निकल अंधेरे में कहीं गुम हो गए और मैं अपने चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान लिए अपने घर की ओर चल पड़ा। जिंदगी रुकती कहाँ है, जिंदगी थमती कब है? ये तो बस चलती रहती है, रेत में अपने कदमों के निशान बनाने के लिए और फिर वक्त में मिल जाने के लिए। पर ये लौटती जरूर है, इसे लौटना पड़ता है हर बार, वक्त के थपेड़ों से हल्के हुए रेत पर बने अपने निशानों को फिर से तलाशने के लिए, उन्हें तराश फिर से उभारने के लिए। ये तो बस अपने तरीकों से वक्त के साथ रेत का खेल खेलती रहती है, अलग अलग किरदारों के साथ। खुदगर्ज जिंदगी, रेत जिंदगी।